जो आपके गले में जलन या कुछ और एबनॉर्मल समझते हैं और सूखी खांसी है, उसके लिए मैं एक घरेलू इलाज बताता हूँ और एक दवा बताता हूँ, आप लिख लीजिए। देखिए, एक किचन में एक लंबी सी बक्कल टाइप का होता है, दालचीनी बोलते हैं। दालचीनी आप अभी चाय बनाइए और उसमें वही पत्ती, वही शक्कर, वही सब कुछ डालिए जो आप डालते हैं, और इतनी बड़ी तकरीबन दालचीनी 1 से 1.5 इंच की दालचीनी उसमें उबालिए। वैसे ही बना के आप अभी पीजिए और अभी थोड़ी देर में आपको फ़ायदा शुरू हो जाएगा। ये घरेलू इलाज है, कभी कभी सुबह शाम पी लिया करिए। हो सकता है इसी से आपकी खांसी को ब्रेक लग जाए और दवा की ज़रूरत नहीं पड़े। नहीं तो आप अगर दवा की ज़रूरत पड़े तो माजून आर केयर आप तकरीबन महीना 2 महीना लगातार खानी पड़ेगी, आपका ठीक होना मुमकिन है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। साथ ही बेल बटन को दबाना ना भूलें। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर लें, ताकि